मैं हेलो दोस्तों, मैं आपको जो दिखाने जा रहा हूँ वो स्वेटन कंपनी का सब वूफर है। तो मैंने करीबन 2-3 साल पहले लिया हुआ था, लेकिन मैंने कोई यूज़ नहीं किया था उसका। तो अभी मैंने 2-in-1 सिस्टम बनाया है, तो उस पर मैंने सोचा चलो उसका भी टेस्ट ले लेते हैं। तो उसका बेस कैसा आता है, ये अंदर से ऐसा है, स्पाइडर ऐसा। ये फ्रेम तो अच्छा बनाया हुआ है, लो वेट है, कोई वेट नहीं है, कोई भी वज़न नहीं है बिल्कुल। और उसका कॉन भी दूसरों की तरह बहुत टाइट कॉन है, टाइट कॉन नहीं है लेकिन पेपर का कॉन है, कोई लेदर और रेक्सिन का कॉन नहीं है, पेपर का कॉन, रेगुलर कॉन है उसका। और मैंने उसका बहुत सारा पैसा भी दिया हुआ था उस टाइम जब मार्केट में ये नया आया हुआ था। मैंने उसका पहला वीडियो रखा हो, पहले मैंने उसका वीडियो बनाया था और यूट्यूब पर भी रखा था, लेकिन उसमें बहुत सारे कमेंट भी आए हुए थे। कई बोलते हैं ये ओरिजिनल नहीं है, कोई बोलते हैं डुप्लीकेट है, ओरिजिनल स्वेटन नहीं है, ऐसा कुछ आया था। लेकिन मैंने अमेज़ॉन से ख़रीदा था, तो अब मुझे पता नहीं था कि ओरिजिनल क्या है और डुप्लीकेट क्या है। लेकिन अभी भी पता नहीं कि 160 वाट का इतना छोटा मैग्नेट वाला है, और 160 वाट लिखते हैं मैक्सिमम। स्वेटन का है या नहीं मुझे पता नहीं है, ओरिजिनल है डुप्लीकेट है वो भी मुझे पता नहीं है। अभी लगता तो है डुप्लीकेट जैसा, लेकिन उसके कॉन्टेक्ट और ऐसे देखो सारा चीप लगता है। अच्छा मटेरियल, इसका पैसा मैंने कितना, मेरे अंदाज से मैंने 1700 रुपीज़ दिया था, ऐसा कुछ मुझे याद है। थोड़ा बहुत याद है, बहुत सारा पैसा दिया था उसका मैंने उस टाइम। ये जब उस टाइम स्वेटन मार्केट में नया नया था, तो मैंने उसके 2 8 इंच वाले ऊपर ख़रीदे थे और ये सब ऊपर ख़रीदा था। तो मैं अभी उसको, मेरे पास पुराना बॉक्स पड़ा हुआ है, वो फिलिप्स स्पीकर का है, सब ऊपर का बॉक्स तो जो मुझे बनाने का है। तो अभी उसके अंदर फिट करेंगे और देखेंगे। मेरे सभी वीडियो में बजाता हूँ, उसके ऊपर उसका टेस्ट करेंगे, देखते हैं कैसा वाइब्रेशन करता है और कैसा वर्क करता है। तो मैं उस चेक करने के लिए उसमें फिट करता हूँ बॉक्स के अंदर, और उसका टेस्ट भी हो जाएगा और साउंड भी कैसा है वो भी पता चल जाएगा। और ओरिजिनल है डुप्लीकेट है वो तो पता नहीं चलेगा, क्योंकि कहीं भी एक लेबल के सिवा कहीं भी कुछ नहीं लिखा हुआ कि ये स्वेटन है। सिर्फ एक लेबल लगा दिया, लेबल तो कोई भी लगा देता है, और बॉक्स पर भी स्वेटन लिखा हुआ था, कोई भी डुप्लीकेट बना सकता है। तो स्वेटन की कंपनी वालों को पूछेंगे तभी पता चलेगा। लेकिन कमेंट में तो मुझे 3-4 लोगों ने बताया कि अभी डुप्लीकेट है। तो अभी देखते हैं, तो नेक्स्ट मैं उसको बॉक्स में फिट करूँगा, उसके बाद उसका टेस्टिंग करूँगा। स्पीकर के बॉक्स के अंदर सेट कर दिया है, तो अच्छा सेट हो गया है। और ये भी ओरिजिनल फिलिप्स का 8 इंच स्पीकर का बॉक्स है, तो उसमें मेजरमेंट में तो कोई गलती हो सकती नहीं है। ओरिजिनल फिलिप्स का है स्पीकर है, उसका बिगड़ गया है, उसका ये पार्ट चेंज करने का है, उसके बाद में अच्छा करेंगे। लेकिन सभी सही है अभी तो। ये 2 होल का जो मैंने बनाया है वो एक्स्ट्रा बनाया है सब ऊपर के लिए। तो अभी उसको उसमें लगा के चेक करेंगे, साउंड टेस्ट करेंगे, तो वाइब्रेशन से पता चलेगा कि कितने वाइब्रेशन तक होल्ड कर सकता है। तो आगे देखते हैं, उसका सेटअप करके मैं फिर से वीडियो चालू करके आपको दिखाऊंगा। और ये नॉन कॉपीराइट म्यूज़िक उसमें लगाएंगे, ऊपर सेट कर दिया है, देखते हैं कैसा आवाज़ करता है। चलो उसको चालू करते हैं अभी। बेस पूरा खोल दिया है उसका।